हेलो दोस्तों, आप सभी को नौगिन ब्लॉग्स में स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं पोर्क मीट। इसमें सभी सामान रख दिया है। इधर इधर सब कुछ रख दिया है। इधर कढ़ाई गर्म होने के लिए हम रख दिया है। और अंदर है इसलिए देख नहीं दे रहे। ठीक है, हम लोग शुरू करते हैं बनाने के प्रोसेस। इसमें ऑयल डाल रहे हैं, सरसों का तेल। अंदर है इसलिए दिखाई नहीं दे रहे, डाल दिया है। दोस्तों तेल पूरा गर्म हो चुका है, सावन निकाल लिया है। अभी इसमें प्याज, हरी मिर्ची और सभी मसाला डाल देंगे, पकाएंगे, फिर मांस मीट देंगे और अच्छे तरीके बनाएंगे, देखते रहिए। अब इसमें हरी मिर्च और प्याज डाल रहे जा रहे हैं। ये देखिए डाल रहे हैं प्याज और हरी मिर्च। हम लोग पोर्क मीट बनाएंगे, इसीलिए ज़्यादा ऑयल नहीं दिया हूँ। पोर्क से जो ऑयल निकलेगा उसमें से हम लोग पका लेंगे। इसमें हम ये बटा हुआ धनिया दे देंगे। और अभी हम इसमें आदा रसून की पेस्ट डालेंगे। अभी हम इसमें जीरा डालेंगे और मिर्ची डालेंगे, मिर्ची पाउडर। और हम अभी पहले थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, फिर उसके बाद हल्दी और ज़्यादा डालेंगे। इसमें थोड़ा सा नमक देंगे जाके ताकि अच्छा तरह से पक जाए। इसीलिए देखिए बना रहा हूँ, बहुत अच्छा सा कलर आया है। हम लोग इसमें ज़्यादा रंगा मिर्ची नहीं दिया हूँ ताकि ये जो रेड लाल नहीं हो जाए। हरी मिर्ची दिया हो ज़्यादा सा ताकि इसमें थोड़ा टेस्टी और हल्दी जैसे लगे। इसीलिए प्याज, हरी मिर्ची और सभी मसाला अच्छी तरह से पक गया है। अब इसमें सुअर के मांस हम डालेंगे। सुअर का मांस दे दिया हूँ। अब इसमें हम आलू और मटर डालेंगे, बाद में टमाटर डाल के अच्छे से पकाएंगे। मैं सोचा हूँ कि यूट्यूब के लिए पहले वीडियो है, मैं इस वीडियो को यूट्यूब में अपलोड करूँगा, इसीलिए थोड़ा गलती हो जाए तो माफ कर देना। मेरा पहला वीडियो ये बना रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि ये वीडियो मैं यूट्यूब में डालूंगा। कल रात हम लोगों ने ये पिठा बनाया था, मम्मी ने बनाया था। ये बोनी चावल का पिठा है, असम का फेवरेट, बिहू का एक अच्छा प्रसाद है। अब ये हम ये बेलसा से बहुत मतलब इसमें पानी डाल के बॉयल होने के लिए इसकी तरह ढक देंगे। उसके बाद अच्छा से पकाएंगे। इसमें टोमेटो डाल के पानी देके बॉयल करने के लिए 10 मिनट के लिए ढक देंगे। मेरे साथ ये मेरे भाई है, खाने के लिए हम दोनों पका रहे हैं, हम दोनों ही खाएंगे। इसमें गरम मसाला और धनिया डाल दिया हूँ और ये हो गया है। हम इसको उठा लेंगे। कुछ इस तरह हुआ है हमारा सुअर का मांस। खा के देखेंगे कैसे हुआ है। अच्छा ही होना चाहिए। देखिए